ला भाई दूध लेना क्या खड़ी बाइक देखो। इसकी ब्रेक करवाओ थे भाई, ब्रेक में थोड़ी समस्या आ रही है इसकी। ये इतने टाइट हो गए, गति गर्म हो गया। ये कुछ नहीं भाई, ये भी इसने जाकर सफाई करेगा बाइक वॉशिंग आज। दोस्तों राम राम भाई सारे भैया ने भाई आज बाइक का काम करवाने गए, लेकिन बाइक का काम हुआ नहीं। देखो ये देखो चून ले आए थे भाई बाइक पे, भाई बाइक स्टार्ट कर ली। देखो भाई दूध लिया हुआ एक बजा का, ठीक है भाई। लो भाई फाइनली बाइक धुल चुकी है, आपको दिखा रहे हैं बाइक को। बाइक हो गई रेडी, अब थोड़ी पॉलिश मारेंगे बाइक पे पॉलिश मार के और भी अच्छी हो जाएगी।